Hello friends, I welcome you again to our channel Rideofy. Today we are going to test something very interesting. We have Mr. Varun and Mr. Sandeep from Polytron India. We are going to test how Polytron can help us to reduce the wear and tear of engine. It can increase the life of engine. Also how the fuel additive of Polytron can increase the efficiency of fuel as well. So they have a small setup I will request to Varun. So, this is our demo loop testing machine. So, basically, you can compare this machine with any of your vehicles for example, your bike. So, think of this as the engine of your bike. So, what we do basically here is between this fixed stud and this moving rotating bearing, we are generating friction artificially. So when this rotates, there will be friction between the stud and the bearing. So in any vehicle, there will be some kind of load. Like if a passenger is sitting, there's load on the engine. So we simulate that in this machine with the help of this double fulcrum mechanism. We put 1 kg load here, and because of the double fulcrum mechanism, it will be 30 kilos on this bearing. So we put 2 kgs, it will be 60 kilos, and similarly 90 and 120. So whatever load falls on this bearing, it gets transferred to this motor via this pulley mechanism. So if there is more load, there will be more consumption of fuel, or you can say energy. So that will be shown by this amp meter. So basically here what we are showing is, we are comparing this to a vehicle and we are generating friction, and we are comparing different lubrication oil and how much it will stop friction in your engine. Yeah. So this is our product called Polytron MTC. Concentrate. So it's called metal treatment concentrate. You add just like 5 to 10% of your engine oil volume of this. So if your oil capacity is 1 liter, you just add 50 ml or 100 ml, depending on how much protection you need. So it will eliminate the friction inside your engine by 95%. So that will be demonstrated by me in this demo machine. Now, basically why we use mineral oil with Polytron is हम ये दिखाना चाहते हैं कि आप mineral oil में भी Polytron add करेंगे तो it will protect you more than synthetic oil. You did not need to pay extra fee. You don't have to pay for an expensive oil. You can use the normal oil and use Polytron. It will work more better than that. So normal mineral oil लिया मैंने and Polytron. This is Polytron MTC. You just have to add like 10% or 5% of your vehicle. 10 to 5% in like ml. ये देखिए ज़्यादा thick नहीं है. Thick नहीं है. Just like मतलब coconut oil. Viscosity properties आपकी change नहीं करेगा ये oil. So if you adding this in any oil, it will not change the properties. मैं थोड़ा सा add करूँगा इसमें. Mineral oil. और अभी मैं इसको चलाऊँगा. Transform the film. एक सेम layer हो गया completely. And I'll show you the oil. ये देखिए आपको पता भी नहीं चल रहा है कि इसमें कुछ added है. It has blended. Exactly वैसे ही. हाँ. So now I will take the same rough surface. Sir, rough surface? Yeah, I will take the same rough surface. Because you consider this as your engine which is already running some kilometers. And it's worn out. So I will take the same surface and add Polytron in the oil. Fresh oil. Then we will show you on the new surface. We will show you. Yeah. This surface you have seen, sir. Hard. It's hard. Roughness. Add this. As I add the weights, आप देखेंगे कि और भी स्मूथ हो जाएगा आपका गाड़ी. 30 kg. हाँ 30 kg स्मूथ हो गया. स्मूथ हो गया. अब 60 kg. आप एम्पियर भी देखिए. इट्स नॉट हेल्दी. ये मिनरल वाला है. इंपैक्ट लोड भी पड़ रहा है. अभी मैं ऐड कर रहा हूँ 90. एम्पीयर भी उतना ही है. 90 पे भी स्मूथ है. हाँ हाँ. अभी 120 kg.
एम्पियर रिमेनिंग द सेम. उसमें अब तक क्या हुआ था, ऑलमोस्ट 3-4 एम्पियर गया था और ये ऑलमोस्ट स्मोकिंग करके सीज होने लग गया. सो इसमें अभी भी स्मूथ चल रहा है, इसका मतलब ये है कि इंजन पे कोई लोड नहीं गिर रहा है बिकॉज फ्रिक्शन सरफेस को इसने मिटा दिया है. इफ देयर इज नो फ्रिक्शन हियर देयर वोंट बी लोड फॉलिंग ऑन दिस. इसके और इसके बीच में फ्रिक्शन हो रहा था ना, जो लोड था थ्रू दैट फ्रिक्शन ओनली इट वॉज फॉलिंग ऑन द इंजन. नाउ इट्स एलिमिनेटेड. सो आई विल शो यू दैट सेम सरफेस उसका क्या हो चुका है. सो Polytron has treated your surface. Can you notice the difference? पहले से स्मूथ है थोड़ा. हाँ, और I think you can even notice that it is shining a bit, है ना? Shine भी कर रहा है, yes. अंदर यहाँ तो red है. बिल्कुल बिल्कुल ये अंदर side है. So what it has done is it has polished your surface. Treated your metal surface. इसने इसको इस सरफेस को ही हार्ड बना दिया बिकॉज ऑफ दैट देयर इज नो मोर वैरेंट है. फ्रिक्शन खत्म हो चुके हैं. सो एज सून एज मेटल बिकम्स हार्डर इट स्टार्ट्स गेटिंग पॉलिश्ड इंस्टेड ऑफ वेयरिंग आउट. सो नाउ नाउ आई विल टेक अ न्यू सरफेस, फ्रेश सरफेस. सो टेक दिस कंडीशन एज यू आर पुटिंग पॉलिट्रॉन इन अ न्यू व्हीकल. लोड डालते ही और भी, और ये भी एम्पियर भी नहीं बढ़ रहा. 60 किलो स्टार्ट हो गई थी आपके 90 किलो एंड 120 किलो जितना भी आप चलने दें ओनली पॉलिश यू कैन नॉट वेयर आउट. सो द मोर यू रन द मोर इट गेट्स पॉलिश्ड. टिप्स होते हैं उनका क्या होता है कि वो केमिकली यूज होते हैं. ये कम्प्लीटली पेट्रोलियम बेस्ड है. पेट्रोलियम ये पेट्रोलियम उसके साथ कम्प्लीटली ब्लेंड हो जाता है. इससे अगर आप इसको बाद में भी टेस्ट करवा के देखेंगे ना तो कोई बता नहीं पाएगा कि इसमें कोई एडिटिव डाला है या नहीं डाला है. तो जो वारंटीज के जो इश्यूज आते हैं वो नहीं है क्योंकि उसको पता भी नहीं चलेगा जो सर्विस सेंटर वाले. एंड जिस मान लो कि फुल लोड पे अगर हम कभी कभार चार दो लोग बैठ के फुल देते हैं स्लो करते हैं सो इन फुल लोड आई विल स्टार्ट गिव दैट इम्पैक्ट. फिर भी Nothing. So it is bilkul safe even in that condition. I'll show you the wire now. So we'll check the wire. बहुत ही माइन्यूट है, बहुत ज्यादा माइन्यूट. ये डेप्थ नहीं है, ये सिर्फ है ही नहीं, मतलब इसमें डेप्थ नहीं है. इट हैज पॉलिश्ड दैट सरफेस और पॉइंट कॉन्टेक्ट हुआ है. आप नाखून लगा के यू कैन चेक विद योर नेल. चेक यहाँ पर भी है ना छोटा सा, डाला होता तो ये आता. नहीं ये इतना तो आएगा ही क्योंकि दो कॉन्टेक्ट होता है सरफेसेस में. तो लोड भी तो देखो 120 चला रहा है यार. एंड यू सी हाउ मच विद योर नॉर्मल नॉर्मल वाले से कितना था. हाँ ये वाला ये और वो भी दैट टू बी लाइक 90 तक ही पहुंचा होगा. हाँ उसमें ही ऑलरेडी वो धुआं निकल गया. नाउ आई विल कीप द सेम सरफेस बट आई विल चेंज द ऑयल. नहीं नया लेना. ओके नया ले लो. मान लीजिए कि बाय एक्सीडेंट आपका जो ये है ऑयल सम्प है वो टूट गया, ऑयल लीक हो गया बाय एक्सीडेंट. हुआ था मेरा एक दोस्त था, हम लोग इंडिया राइड कर रहे थे रॉयल एनफील्ड में. उसका गियर का एक टूथ टूट जाके एट हाई स्पीड इसका क्लच का केसिंग जो होता है उसको उसने मार दिया था. क्रैक चेंबर में लग गया एंड पूरा ऑयल रास्ते में लीक हो गया था. उसके बाद अगर आप चलोगे तो क्या होना है, सीज ही होना है ना ऑयल सॉरी मशीन. सो इन दैट कंडीशन इफ यू हैव ऑलरेडी एडेड पॉलिट्रॉन और फिर आपका जो ऑयल लीक हो गया बाई एक्सीडेंट. I will show you that condition. Same surface दूंगा मैं.
एंड ये देखिए आप, मैंने ऑयल हटा दिया है, नहीं कोई नहीं इसी में। सब में ही देखिए, वन लोड, टू लोड, 60 किलोस, 90 किलोस, अभी क्या इफेक्ट लोडिंग पड़ रही है, 120 किलोस। एंड आप ये भी देख सकते हैं एनर्जी बन बढ़ रही है बिकॉज द मेटल इज ऑलरेडी ट्रीटेड। तो इससे क्या होता है सर, इट विल गिव यू सम टाइम टू टेक द बाइक टू द वर्कशॉप। इट्स नॉट दैट कि तुम चलाते रहो लाइक ऑयल लीक हुआ फिर भी चलाते रहो, ऐसा नहीं, बट इट विल गिव यू सम टाइम टू राइड इट एंड टू रीच योर वर्कशॉप। सो बिकॉज योर मेटल इज ऑलरेडी ट्रीटेड, दैट्स व्हाई देयर इज नो फ्रिक्शन। देखिए this was with lubrication, this is without oil and lubrication sir. Now we will use liquid gunner with Polytron. Small amount of Polytron, we'll add it to your oil. ऑल सेम डे ऑल सेम बन चुकी है एंड आई विल टेक अ न्यू सेट इसी में। अभी ऑलरेडी ब्लेंड हो चुकी है, सो नाउ आई विल टेक अ न्यू मेटल सरफेस। अगेन थिंक ऑफ दिस एज योर न्यू व्हीकल। Now we're testing with liquid gun inside with and Polytron with within. Polytron with your liquid gun. Mm-hmm. So I'm adding 30 kilo weight, 60 kilos. Smoother. Now I'll add 90 kilos. It's getting smoother and smoother. Now I'll add 120 kilos. अगर बाई चांस आपके इंजन के अंदर पानी घुस जाए आई विल शो यू दैट कंडीशन। पॉलीट्रॉन विच कैन बी एडेड टू ऑयल टू रिड्यूस द फ्रिक्शन लाइफ ऑफ द इंजन। कोई इसी में कर दिया। ये देखिए सर, विद द लिक्विड गन ऑयल एंड पॉलीट्रॉन टच इट विद योर नेल्स, देयर इज नो वेयर डेप्थ, कुछ है ही नहीं। So now I will add some water in there. कुछ बार इंजन के अंदर पानी घुस जाता है जो लाइक रेडिएटर गाड़ियाँ होते हैं या फिर कोई पानी में चला है या फिर कुछ बाई एक्सीडेंट। सो आई एडेड सम वाटर इन दिस। अभी एज सून एज आई रन द मशीन इट विल स्टार्ट गेटिंग मिक्सड एंड देयर विल बी एन इमल्सिफिकेशन। सो यू कैन सी दैट पानी और ऑयल मिक्स होने की कोशिश कर रहे हैं और देयर विल बी सम बबल्स फॉर्मिंग इन दिस। कंप्लीटली वाइट हो गए हैं नाउ, योर ऑयल इज पॉइंट, यू कैन सी द बबल्स। सो इफ देयर आर बबल्स व्हेन टू मीटिंग सरफेसेस आर इन कांटेक्ट, ऑब्वियसली इट विल ब्लास्ट द बबल एंड इट विल कम इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट। इससे क्या होता है डायरेक्ट वेयर एंड टेयर। सो नाउ योर मशीन इज ऑलरेडी प्रोटेक्टेड बाय द पॉलीट्रॉन इन द सेंस मेटल इज ऑलरेडी ट्रीटेड। सो even if I add weight, we'll take the same surface. Okay. Okay, currently same. I'll add 30 kilo. 60 kilo. 90 kilo. 120 kilo. And your engine is still protected. No change in ampere, no smoke or no heat, no wear and tear, no signs. Smooth. So this will give you a reading of energy consumption. अभी ये stable reading पे मैं जब भी जैसे load डालता हूँ इससे
which has started increasing. That is because your machine is wearing out and almost seized because engine is seized basically. So even this is very hot. So normally इसलिए हम क्या करते हैं सर, वी नॉर्मली यूज लुब्रिकेशन ऑयल. सो लुब्रिकेशन ऑयल कैसे काम करते हैं सर, इट विल फॉर्म अ लेयर बिटवीन टू मेटल्स, लेयर ऑफ फिल्म, एंड दैट्स हाउ इट विल प्रोटेक्ट फ्रॉम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, एंड इससे वेयर एंड टेयर खत्म होता है, कम होता है, नॉट खत्म होता है. सो दिस इज अ फ्रेश मिनरल ऑयल, कलर देख सकते हैं साफ भी है. यस सर. तो मैंने बताया कि ऑयल प्रोटेक्ट्स योर इंजन बाय फॉर्मिंग अ फिल्म बिटवीन टू सरफेसेस. तो इस पर आप देख सकते हैं दैट्स फॉर्म द फिल्म. ऐसे ही आपके इंजन के अंदर भी फिल्म बनाती है, दैट्स हाउ इट विल प्रोटेक्ट लेयर. सो अभी नया सरफेस लेंगे. सो अगर हम लुब्रिकेशन ऑयल यूज़ करते हैं तो वी विल सी हाउ मच इट विल प्रोटेक्ट. अभी थोड़ा साउंड सुनाई दे रहा है आपको, बट अभी थोड़ा कम हो रहा है. अभी इस पर आप नोट डालेंगे. अभी 2 एम्पियर है सर, 3.1 kg बढ़ रहा है. आउटपुट 60 kg है, आउटपुट 90 kg एम्पियर बढ़ रहा है. 120 स्मोक आ गया, स्मोक आ गया, मतलब है इतना लोड पे आपका जो इंजन है वो भी सीज कर जाएगा, जो कि आपका जो नॉर्मल हम जो यूज कर रहे हैं नॉर्मल में. वेयर डेप्थ देखिए सर, दिस इज विद योर नॉर्मल मिनरल ऑयल. वेयर डेप्थ और हीट भी हो चुका है, स्मेल भी आ रही है, एंड आप ये देख सकते हैं कि आपका जो मिनरल ऑयल का लाइफ जो होता है कम होता है, अराउंड 3000 होता है, बट सिंथेटिक ऑयल का उसका डबल होता है. So we can see that also in here, that oil has started becoming black. And you can see a lot of wear particles. Wear and tear jo uska hua hai, aisa hai. Ha. Metal particles float bhi ho rahe hain. Iske andar hai. Ha, ye aap dekh sakte hain metal particles float bhi ho rahe hain beech mein oil ke. Agar ye aapke engine ke andar circulate ho raha hai to aap soch bhi sakte hain ki abrasive action se kitna ghisega engine. तो इसलिए हम नॉर्मली सिंथेटिक ऑयल यूज़ करते हैं क्योंकि इनका थोड़ा क्वालिटीज बेटर रहता है, प्रॉपर्टीज़, और इसका लाइफ भी ज़्यादा होता है, ऑलमोस्ट डबल से ट्रिपल होता है मिनरल ऑयल का. वो भी मैं दिखा दूँगा कैसे डबल होता है. फ्रेश ऑयल लिया हमने आपका, लिक्विड गन लिक्विड सर, अंदर बोल दो, अंदर आ जाओ. और अभी इसने भी फिल्म फॉर्म कर चुका है. बिल्कुल फ्रेश फिश. तो अभी ये स्टेबल हो चुका है, तो आई विल पुट 30 kg लोड. अभी हम डालेंगे 60 kg, 90 kg.